आज हम सभी लोगों को घर जाना होता है तो सुबह उठकर फटाफट हम लोग रेडी हो जाते हैं। रेडी होके आ जाते हैं रोड पे ऑटो का इंतजार करने। थोड़ी देर तक इंतजार करने के बाद हम लोगों को ऑटो मिल जाता है। फिर हम सब लोग उसमें बैठकर रेलवे स्टेशन जाने के लिए चल देते हैं। रेलवे स्टेशन पहुंचकर मैं सबसे पहले ले लेता हूं टिकट। हम लोग थोड़ा जल्दी पहुंच जाते हैं तो प्लेटफार्म पर ही बैठकर थोड़ा टेढ़े मेढ़े का आनंद लेने लगते हैं। फिर थोड़ी देर बाद हम लोगों की ट्रेन आ जाती है। फिर हम लोग उस ट्रेन में बैठकर मस्ती करते हुए पहुंच जाते हैं बरेली जंक्शन। तो हम लोग सभी लोग आ जाते हैं खाना खाने के बाद हम लोग आ जाते हैं रेलवे स्टेशन। वहाँ पहुँचकर पता चलता है कि हम लोग की ट्रेन थोड़ा लेट होती है तो फिर के हम लोग अपनी मस्ती स्टार्ट कर देते हैं। मस्ती करने के बाद हम लोग ट्रेन आ जाती है। फिर ट्रेन में बैठकर मैं सुबह अपने 2 बजे रैवली पहुँच जाता हूँ। वहाँ से रात में घर जाने के लिए मुझे कोई साधन नहीं मिलता। फिर बाद में पता चलता है कि एक लोकल ट्रेन सुबह 3 बजे मेरे गाँव के बगल से होकर जाती है। तो मैं फिर उसमें बैठकर सुबह 4 बजे अपने घर पहुँच जाता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। राधे राधे।